आज हम करने वाले हैं फैमिली के साथ स्पाइसी पानी पूरी ईटिंग चैलेंज। इतने सारे यहाँ पे गोलगप्पे पानी पूरी हमारे पास में है, टोटल 200। कौन गिटार मारा? डकार, सॉरी। छोटा मेरे को बहुत भूख लग रही है यार, जल्दी स्टार्ट करो, भूख लग रही है। 2 1 स्टार्ट। क्या हुआ? मम्मी की हालत खराब पहले गोलगप्पे में। कितने खा लिए? 2 खा लिए? कितने खा लिए? पहली बार खा रहा हूँ। 6 खा लिए। देखना कल सबके सब वॉशरूम में मिलेंगे। क्या 12 खा लिया आपने? और दूं? तो 12 खा दिया आपने भी? यार आप भी ज्यादा मत खाओ, पता दिक्कत हो जाएगी। 15 मेरे 16 लोग। ले भाई मेन कंपटीशन चल रहा है अवंतिका और पीयूष के बीच में। बराबर हो गया। कितने हो गए? 16। रहने दो, अब जबरदस्ती मत खाओ यार, उसको हराने के चक्कर में जबरदस्ती मत खाओ। खा लिया आपने 24? पानी मत करो यार, मत करो कंपटीशन यार। कल फिर वॉशरूम में भी कंपटीशन होगा तुम्हारा, कौन ज्यादा हगेगा।